हेलो दोस्तों, क्या हाल है। मेरा नाम है जॉनी, आप देख रहे हैं जॉनी टेक थेरेपी। स्वागत है आपका अपनी एक और नई वीडियो में। और भाई ये है गोवो का 950। इसकी बेस ट्रेवल सब फुल है। और ये देखो भाई, ये स्पीकर इधर लगा रखा है और एक स्पीकर इधर लगा रखा है सिर्फ टेस्टिंग के लिए। और ये अपना बोट्स वाला सीढ़ी यहाँ टंगा हुआ है। तो हमने इसकी वॉल्यूम कर दी हाफ। यार ये मेरा कंप्यूटर ना भूल गया शायद। वॉल्यूम 25 पे है। गोवो ने इसको बैलेंस्ड करने के चक्कर में, ठीक है, बैलेंस्ड करने के चक्कर में अपने साउंड बार और वूफर का गला ही दबा दिया। गोवो 900 15 की वॉल्यूम, ठीक है। ऐसी मतलब आवाज़ से भर जाता है ये हॉल, ठीक है। बड़ी नॉर्मल सी आवाज़ है। और बेस तो यार मतलब बेस है और नहीं भी है। अब ये चाहते हैं हम हर बार फुल आवाज़ करें। भाई ऐसे नहीं होता यार गोवो, ठीक है। इसको ठीक करो अपने। चाहे मुझे नहीं पता मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है क्या नहीं है। यार मेरा कंप्यूटर भाई बहुत ही गंदा है। कहाँ पे ये मेरे को अजीब लगा ये साउंड बार। जिस तरह इन्होंने मेंशन करा 260 वॉट्स, ठीक है। लेकिन 260 वॉट्स के हिसाब से यार बेस भी तो होनी चाहिए। बेस तो आ ही नहीं रही। इनका खुद का प्रोडक्ट उसने भाई कंपटीशन की ऐसी तैसी कर रखी है। और ये और कंपटीशन उसने मतलब जो उससे ज़्यादा लाउड, मतलब जैसे नाम लिखा हुआ है 260 और वो 200 है। लेकिन भाई गो 900 इसको धो देता पकड़ पकड़ के, ठीक है। पानी तक नहीं मांग पाएगा ये जिस। और वॉल्यूम थोड़ी तेज करता हूँ मैं, तो आपको ना मैं चीज़ और बताऊंगा साथ में। वॉल्यूम करते हैं 38, ठीक है। 38 कर दिया हमने वॉल्यूम। वॉल्यूम 38 पे है। प्ले करते हैं। अब देखो, तुमने कुछ नोटिस करा? 25 पे वॉल्यूम इतनी कम थी और 38 पे करते ही बिना बात एक्स्ट्रा लाउड होगी भाई, एक्स्ट्रा लाउड। और जो ये बंदे ये कह रहे थे ना भाई ये साइड के स्पीकर किसी काम के नहीं है, बहुत ज़्यादा लाउड है भाई ये स्पीकर। हल्के में मत लेना इनको। गो वालों के ये मॉडल को है 10 में से 7 नंबर, ठीक है। 10 में से 7 नंबर देना चाहूँगा मैं स्पीकर को, साउंड बार को। अब अपनी वॉल्यूम है 41 पे। तो एक बार हम अपना मूवी टेस्ट भी कर लेते हैं, ठीक है। वॉल्यूम अप कर देता भाई मैक्स,
Han Solo. Did you say Chucky? What? No, not even close. Chucky. I like that. Chucky. I'm Chucky. What do you want to do, Hands up? Andy, I will do that. What's a TV? are you joking? That thing. I cannot process that command. Oh, wait a minute. It says here you gotta sync his knowledge base to the cloud before he can connect to any other Caslin products. Okay, Chucky. Connect to the cloud. Download. Learn stuff. I am unable to do now. Hey, I was just curious, what happens to returns like this? Oh, Really damaged returns? yeah, we sent it back to Caslin. इसके लिए कम से कम 70 शक्कर डाली जी साथ के लिए मेरी 10-12 रुपए शक्कर ला जाना भाई इसके लिए कम से कम 70 लाख रुपए चाहिए 70 लाख जोर जोर से बोल कि वो स्कीमें बता दे 70 लाख तो नहीं है मेरे पास 50 लाख चाहिए उससे कम की स्कीम नहीं हो सकती 50 लाख ये मेरा चश्मा अरे अब तू क्या कर रहा है या तू घर पे जा अपना यार निको मार देखो ऑडियो सेपरेशन तो है भाई इसमें, और अब इसमें यार कुछ वो एक अजीब सी आवाज़ भी नहीं आ रही घुर, मतलब बताया मैंने जैसे तुम्हें स्टार्टिंग में, ना कोई घुर ना भुर जिसको जो समझना समझ लो। तो भाई अब ना यार ना तो इसमें कोई अजीब सी आवाज़ आ रही जिस तरह मेरे को कमेंट्स में बता रहे थे, और अब यार देख लो बिल्कुल शांत है, ठीक है, कोई आवाज़ नहीं आ रही, सिर्फ तुम्हें उसकी CPU मतलब अपने कैबिनेट से फ़ैन की आवाज़ आ रही होगी, लेकिन इससे कोई आवाज़ नहीं आ रही। चेक करो, हो सकता है आपके पर्टिकुलर यूनिट में डिफेक्ट हो, तो अपने गोवो वालों को जब बताओगे तो उन्हें बोल देना जॉनी टेक थेरेपी की वीडियो देख लो, उसमें उसके सिस्टम में आवाज़ नहीं आ रही है लेकिन हमारे वाले में अजीब सी आवाज़ आ रही है। हमिंग साउंड कह देना उनको। और भाई साउंड सेपरेशन तो मैंने आपको दिखाई दी, जैसे अभी ये अभी बैठे था, ये अक्षय कुमार राजपाल यादव बैठे थे, चाय वाला सीन था, और उधर से और इधर से पता लग रहा था कि इधर से कुछ है इधर से कुछ है। अब तो इसका प्राइस भी बढ़ गया है और अभी आउट ऑफ स्टॉक भी है, शायद हो सकता है नए स्टॉक में अपनी मिस्टेक को फिक्स कर रहे हो। जो भाई जिनके पास सही यूनिट है वो इसको चला लेना, और जिनके पास भाई खराब यूनिट है वो गो वालों को समझा देना कि मेरे को नया पीस दो, ठीक है, इस तरह। तो भाई तुमने पैसे लगाए, तुम्हारा हक है भाई, उनको बोला नया पीस दो और बिल्कुल ठीक पीस दो, मुझे नहीं पता कुछ भी करो, और वो बोले ना कि ये सिस्टम में नॉर्मल चीज़ है, भाई उनको दिखा देना, ये वीडियो दिखा देना उनको, ये छोटी सी क्लिप कट करके उनको दिखा देना कि कोई आवाज़ नहीं आ रही हमारे, मतलब इस ये देखो कोई हमिंग साउंड नहीं है भाई, कोई भी हमिंग साउंड नहीं है, देखो ना वूफर में से है ना साउंड बार में से है। तो इतना तो भाई कंफर्म हो गया, ये वाली प्रॉब्लम है जो यूनिट्स में है, यूनिट्स डिफेक्टेड है, कुछ नहीं है। तो भाई वीडियो को यहीं एंड करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।